जी आज तेरे दरवाजे ते कोई आ जाए ना ए ना खिया कर ए ते डर दा मारा मेरे कोल आ गया है मेरी दौलत दा लालच लेके मेरे कोल आ गया है ए मेरा वीर है पर इस गल्लों मेरे करीब है क्योंकि मेरे कोल दौलतां बड़ियां ने वीर जी इंज ना सोचिया कर रिश्तेदारियां जोड़िया कर तल्लकात जोड़न वाला बन जा अल्लाह दा कुरान बयान कर दे फरमाया वत्ता कुल्लाह लजी तसालून बी वल अरहाम इन अल्लाह काना अलैकुम रकीबा الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا نتنا حضور دے جوڑے اپنا تے جڑا کسے بھی قیمت تے ٹوٹدا نہیں اپنے دل دی کیاری چ توحید دا لا بوٹا تے جڑا قبر دے وچ کوئی پٹدا نہیں تے جڑی جگہ تے پڑھیا قرآن جاوے ڈاکو اس مکان نو لٹدا نہیں تے پاویں کلی دار وے نہ ککھ یارو ساتھو در کریم دا چھٹدا نہیں مختصر حمد و صلاۃ تو بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام کائنات سید الاولین والآخرین امام اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات اقدس سے ہے۔ عزیز بھائیو اللہ تعالیٰ دا نہایت ہی شکر ہے کہ جن دی توفیق خاص نال اسی جمع ہوئے ہاں۔ میں دعا کرنا اللہ ساڈے ساریاں دا ایتھے بیٹھنا اپنی بارگاہ دے اندر قبول فرمائے۔ میرے محترم بھائیو جو آیت کریمہ میں تساں دوستاں دے سامنے تلاوت کیتی ہے اس سورۃ النساء دی پہلی آیت ہے۔ عموماً جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ مسنونہ دے اندر پڑھیا کر دے سا۔ اس آیت اندر اللہ نے جتھے کئی ایک مسائل دا ذکر کیتا ہے اوتھے ایک مسئلہ اللہ نے صلہ رحمی والا بیان کیتا ہے۔ صلہ رحمی دا مطلب رشتے داریاں جوڑنا، تعلقات قائم کرنا، جڑا دور جائے اوندے قریب ٹر جانا، جڑا دشمن بنے اونوں دوست بنا لینا، جڑا تواڈے تو تعلق توڑنا چاہے اوندوں محبت نال اپنے قریب کر لینا، ایندا نام ہے صلہ رحمی۔ میرے محترم بھائیو یہ صلہ رحمی والا مسئلہ اتنا اہم مسئلہ ہے کہ سیدنا جناب یوسف علیہ السلام نو جدو پراواں نے باپ دی گود چو چکیا تے لیا کے ایک گمنام کنویں دی اندر سٹ دیتا اور پھر کنویں چو اللہ دے محبوب سیدنا یوسف پیغمبر نکلے
ਤੇ ਜੇਲ੍ਹ ਦੀਆਂ ਸਲਾਖਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਿਰ ਜੇਲ੍ਹ ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਸੈਯਦਨਾ ਯੂਸਫ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਤਖਤੇ ਮਿਸਰ ਤੇ ਬਿਠਾ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਜਦੋਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤੇ ਸਨ ਕਿਸੇ ਨੇ ਥੱਪੜ ਮਾਰਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੰਦਾ ਬੋਲਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਮੀਜ਼ ਉਤਾਰ ਕੇ ਬਰਹਣਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਭਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਨਾ ਤੇ ਸੈਯਦਨਾ ਯੂਸਫ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਦਾ ਦਰਸ ਦਿੰਦੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲਾ ਤਸਰੀਬ ਅਲੈਕੁਮ ਅਲਯੌਮ ਮੇਰੇ ਭਰਾਓ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੁਲਮ ਤੇ ਬੜਾ ਕੀਤਾ ਪਰ ਜਾਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਵਾਸਤੇ ਮਾਫ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਹੈ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਮੇਰੇ ਮੁਹਤਰਮ ਭਾਈਓ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀਆਂ ਜੋੜਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤਲੁਕਾਤ ਅੱਛੇ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਇੱਕ ਬਾਤ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਤੋੜਦਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿਸੇ ਜਮਾਤ ਤੋਂ ਵੱਖਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਲੁਕਾਤ ਤੋੜ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣਾ ਛੱਡ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਸਮ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਕੀਮਤ ਦੀ ਗਵਾ ਬੈਂਦਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਏਗਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਓ ਨਾ ਤੇ ਅੰਗੂਰ ਪਏ ਹੁਣ ਕਿਤੇ ਅੰਗੂਰਾਂ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਹੋਏ ਤੇ ਕੁਛ ਅੰਗੂਰ ਉਹਨੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਕਰਕੇ ਲਗਾਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕੁਛ ਅੰਗੂਰ ਥੱਲੇ ਟੁੱਟੀ ਜਿਹੀ ਛਾਬਰੀ 'ਚ ਪੈਣੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛੀਏ ਨਾ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਅੰਗੂਰ ਸਾਹਮਣੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰੇਟ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰੇਟ ਹੈ 200 ਰੁਪਈਆ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਥੱਲੇ ਪਏ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ 50 ਰੁਪਈਏ ਵੇਲਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀਮਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਗੋਸ਼ੇ ਨਾਲ ਮਿਲੇ ਨੇ ਜੁੜੇ ਪਏ ਨੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਟੁੱਟ ਗਏ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀਮਤ ਹੀ ਕੰਮ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰੇ ਮੁਹਤਰਮ ਭਾਈਓ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਫੁੱਲ ਦੀਆਂ ਪੱਤੀਆਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਪੱਤੀਆਂ ਫੁੱਲ ਤੋਂ ਜੁਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਕੀਮਤ ਹੀ ਘੱਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਫੁੱਲ ਕਹਿਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਕੀਮਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਤੋ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਜੁੜ ਕੇ ਰਹਿਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਤੋੜਨ ਦੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਜੋੜਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਆਪਣੀ ਪਾਕ ਕਿਤਾਬ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਸਾਨੂੰ ਰਿਸ਼ਤੇ ਜੋੜਨ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਆਖਿਆ ਵਰਨਾ ਖੂਨ ਇਤਨੇ ਸਫੈਦ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਇਤਨੇ ਖੋਖਲੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋਏ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਮੋਬਾਈਲ ਤੇ 10,000 ਫਰੈਂਡ ਬਣਾਈ ਫਿਰਦਾ ਤੇ ਸੱਕੇ ਭਰਾ ਨਾਲ ਬੋਲੇ ਨੂੰ 10 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਨੇ ਇੱਕ ਮੋਬਾਈਲ ਤੇ 5,000 ਫਰੈਂਡ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਸੱਕੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਓਏ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਰਿਸ਼ਤੇ ਜੋੜਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਜੋੜਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ ਤੋ ਆਈਏ ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਣਾ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਮੈਂ ਜੋ ਕੁਛ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਅਮਲ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਸਾਂ ਦੇ ਪੀਰੋ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਸੀਨਾ ਪਾਕ ਤੇ ਨਾਦਲ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਅਯੂਹਾ ਨਾਸ ਤਕੂ ਰੱਬਕੁਮ ਅੱਲਜ਼ੀ ਖਲਕਕੁਮ ਮਿਨ ਨਫਸਿਨ ਵਾਹਿਦਾ ਵਖਲਕ ਮਿਨਹਾ ਜ਼ੌਜਹਾ ਵਬਸਾ ਮਿਨਹੁਮਾ ਰਿਜਾਲਨ ਕਸੀਰਾ ਵਨਿਸਾ ਵਤਕੁਲਲਾਹਾ ਅੱਲਜ਼ੀ ਤਸਾਅਲੂਨਾ ਬਿਹਿ ਵਲ ਅਰਹਾਮ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਕਾਨਾ ਅਲੈਕੁਮ
मरकीबा। अल्लाह अकबर। अल्लाह फरमाया कायनात वाले हो, दुनिया वाले हो, फरमाया वत्ता कुल्लाह अल्लाजी। अल्लाह को डर जाओ, अपने दिलां दे अंदर अल्लाह दी जात दा डर पैदा कर लवो, अपने दिलां दे अंदर अल्लाह दा खौफ पैदा कर लो। केड़ी जात? फरमाया वत्ता कुल्लाह अल्लाजी तसालू नबी वल अरहाम। जिस जात को सवाल कर दियो अल्लाजी तसालूना, जिस रब दे कोलो मंग दियो, बीमार हुंदे हो ते शिफा दा सवाल कर दियो अल्लाह दे कोलो, मकरूज हुंदे हो ते कर्जे तो दूरी दा सवाल कर दियो अल्लाह दे कोलो, परेशान हुंदे हो ते अमन दा सवाल कर दियो अल्लाह दे कोलो। फरमाया वत्ता कुल्लाह अल्लाजी, उस जात कोलो डर जाओ जिस जात कोलो मंग दियो, जिस जात दे सामने जोलियां फैला दियो, जिस जात दे सामने हत्थां दा कशकोल फैला के मंग दियो। जिस रब दे मंगते हो, असी किंदे मंगते हां? असी सारे किंदे मंगते हां? अल्लाह दे। अल्लाह ला ला अल्लाह जी दे बुवे ते फकीरां दियां टोलियां। अल्लाह जी ए अल्लाह दा दारे, ए अल्लाह दा घरे ते असी सारे अल्लाह दे फकीरां। अल्लाह ला ला अल्लाह जी दे बुवे ते फकीरां दियां टोलियां। कल्ला हो के जान अल्लाह, कल्ला हो के जान दाए सब दिया बोलियां। अल्लाह ला कैम दैम रहन वाली सिर्फ ओंदी जाते, कैम दैम रहन वाली सिर्फ ओंदी जाते। इको अल्लाह दाता मनिया, इको अल्लाह दाता मनिया नारियां ते नंबर एक ते नंबर दूसरा मसला। फरमाया वल अरहाम सिला रहमी करिया करो, रिश्तेदारियां तोड़िया ना करो, रिश्तेदारियां जोड़िया करो। अल्लाह अकबर। अल्लाह हजरत जीवकार ये जेड़ा लफ्ज़े अरहाम है ना, ये कुरान पाक अंदर सात मुकाम ते आया है। अल्लाह अकबर। अल्लाह अल्लाह दसना चाहते ने बंदे तुसी समझदार बैठे हो, लफ्ज़े अरहाम भी सात मरतबा है ते हफ्ते दे दिन भी सात बनते ने। अल्लाह दसना चाहते ने सत्ते दिन सिला रहमी होनी चाहिए, हफ्ते नु भी करो सिला रहमी, इतवार नु भी करो सिला रहमी। अल्लाह अल्लाह ओए बह के मीटगा ए ना करया कर, इन्हां नू लड़ाना किवें आ, इन्हां दे परचे कराने किवें ने, इन्हां दी आपस विच लड़ाई पवानी किवें आ, इन्हां दी जनाब आपस अंदर ए झगड़ा करना किवें आ। ओए अल्लाह दिया बंदिया, तू अल्लाह दी जमीन ते तोड़न दी गल करेगा, अरशां ते मेरा मालक तैनू भी तोड़ छड़ेगा। ते जे तू अल्लाह दी जमीन ते रिश्तेदारियां जोड़न दी गल करेगा, मेरा अल्लाह तैनू भी जोड़ छड़ेगा। अल्लाह अकबर। कईआं बंदिआं नू लड़ाई तो सिवा काम ही कोई नहीं, फलाना भी लड़िया जी, फलाना भी मेरे नाल लड़िया जी, सारे लड़ाई फिरदा है। अल्लाह अकबर। अल्लाह तवज्जो करना जरा, दुआ करो अल्लाह सानू सिला रहमी जोड़न दी तौफीक दे। अल्लाह अकबर। अल्लाह तवज्जो करना जरा,
मेरे पैगंबर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पैगंबर गारे हिरा दे अंदर ने नबी पाक ते नबी पाक ते पहली पई वही जदो नादर होइए ना ते अल्लाह दे महबूब पैगंबर डर गए नबी पाक घबरा गए ते नबी पाक जल्दी नाल अपने घर दे अंदर आए ने ते की फरमाया फरमाया जंबेलूनी दसे रोनी मेरे ते चादर पा दियो ना मेरे चादर दे दियो ना ते मां जी खतीजा ने नबी पाक ते चादर पा दीती है ते नबी पाक आराम करन लग पए ऐ सुनिया जे गल सुनिया जे ते जदों नबी पाक बेदार होए ना ते मां जी खतीजा पुछदिया ने ऐ मेरे महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोनिया वजह की ए गल ते दसो ना ते नबी पाक फरमांदे ने खतीजा गल सुनना मैनू ते अपनी जान दा भी खतरा पै गया है मैनू ता जना बड़ा डर लगन डिया है अल्लाहू अकबर ते मां जी खतीजा ने की आखिया है कसम चुक आखिया फरमाया कल्ला वल्लाहि ला युखजी कल्लाहू अबदा सुनिया मैं तुहाडी बीवियां ते अल्लाह दी कसम पई चुकनी अल्लाह तुहानू जाया नहीं कर सकदा अल्लाह कदी भी तुहानू जाया नहीं करेगा ते नबी पाक फरमांदे ने खतीजा तैनू किवें पता इस गल दा ते नबी पाक दी प्यारी बीवी फरमांदियां ने महबूब इन्नका लतसिलुर रहमा व तहमिलुल कल्ला महबूब तुसी ते सिला रमी करन वाले हो कमांदे तुसी हो ते खांदे यतीमां दे बच्चे ने महबूब तुसी ते कमजोरां दा ख्याल करन वाले हो ते महबूब मैनू अल्लाह दी कसम ए जड़ा बंदा सिला रहमी करन वाला होए ना अल्लाह कदी भी उनू जाया नहीं कर सकदा जड़ा बंदा सिला रहमी करन वाला है रिश्तेदारियां जोड़न वाला है अल्लाह कदी भी उनू जलील करदा ओ कदी भी जलील नहीं हुंदा ए मेरे रब दा वादा है अल्लाहु अकबर अल्लाह तवज्जो करना जरा गौर कर दे जाना अल्लाहु अकबर मेरे पैगंबर ने किन्नू किन्नू नहीं जोड़िया कोई मारन आया है मेरे नबी ने सीने ना ला लिया किसे ने गालां दितियां ने नबी पाक ने दुआवां कीतियां ने किसे ने पत्थर मारे ने महबूब ने दुआवां दितियां ने अल्लाहु अकबर अल्लाह तवज्जो करना दरा गौर कर दे जाना मेरे और तुसां दे पीर मुर्शद जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह नबी पाक ने फरमाया फरमाया काल अल्लाहु तबारक व तआला हदीसे कुदसी है नबी पाक फरमांदे ने अल्लाह ने फरमाया यानी हदीसे कुदसी है अल्लाह फरमांदे ने अल्लाह मैं अल्लाह हां व अनर रहमान ते मैं रहमाना ते जेड़ा लफ्ज रहमना यानी सिला रहमी करना मैं अपने नाम दे विचो पैदा कीता है ते फरमाया सुनो कायनात दे लोगो जेड़ा रिश्तेदारियां तोड़ेगा मैं अल्लाह दा वादा है मैं ओनू ही तोड़ छड़ांगा ते जेड़ा रिश्तेदारियां जोड़ेगा मैं रब दा वादा है मैं ओनू ही जोड़ छड़ांगा अल्लाहु अकबर अल्लाह तवज्जो करना दरा एक तीसरा मुकाम सुनिए अल्लाह दे कुरान दा मेरे और तुसा दे पीरो मुर्शद जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पैगंबर दे सीने ते नादल होण वाला कुरान ए फरमाया इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसान व ईताई ज़िल कुरबा अल्लाह फरमांदे ने मैं तुहानू एहसान करन दा हुक्म दे रिहा वा लोकां नाल खैर खाई करिया कर लोकां नाल सिला रहमी करिया कर व ईता आई जिल कुर्बा ते अपने करीबी रिश्तेदारां दा ख्याल करिया कर अपनियां बहनां ते खर्च करिया कर यतीमां बच्चियां ते खर्च करिया कर नेकी करिया कर यतीमां नाल रब राजी हो
जाता है। ओए खर्च करया कर गरीबां ते अल्लाह राजी हो जाता है। राजा जांदे बासियो बंदे ते बंदे रह गए। अल्लाह उस जानवर नाल भी प्यार करदा है जिहड़ा सीला रहमी करदा है, जिहड़ा अपनियां दा ख्याल करदा है, जिहड़ा अपनियां नाल नेकी करदा है। ऐ वेखिया जे रब दे कुरान दे विच लिखिया है हजरत सुलेमान पैगंबर दा लश्कर आ रिहा है, फौजां आ रहियां ने, एक छोटी जी कीड़ी दी नजर पै गई है। उन्हें वेखिया सुलेमान पैगंबर दा लश्कर आंदा पिया है। उन्हें दिल विच ख्याल आया अगर मैं अपनियां सहेलियां नूं आगाह ना कीता, अगर मैं अपने कुंबे ते कबीले नूं आगाह ना कीता, सुलेमान पैगंबर दा लश्कर आएगा, पैरां थले छोटियां छोटियां कीड़ियां आ जाणगियां, मर जाणगियां, ते सुलेमान पैगंबर नूं पता भी नहीं लगना। वो एक ऊंची जगह ते चढ़ गई है ते ऐलान पई कर दिए की आख्या फरमाया या جہنم لدخلو مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون نیکیڑیو اے میریو سہیلیو او ویکھو سلیمان پیغمبر دا لشکر آ رہی ہے ایسا نہ ہوئے کتے پیراں تھلے رون دیتیاں جاؤ جلدی جلدی اپنیاں بلاں دی اندر اپنے سوراخاں دی اندر داخل ہو جاؤ آسمان تو آواز آئی نیکیڑیے تو کڈی چنگی ہے اپنیاں نال سلا رحمی بھی کرنی ہے اپنے کنبے تے قبیلے دا خیال بھی کرنی ہے اللہ نو کیڑی دی سلا رحمی نیکی کرنا ایڈا پسند آیا اللہ نے اس کیڑی دے نام تے سورت بنائی سورت بنا کے نبی پاک تے نادل کر دیتی قیامت تک قرآن پڑھیا جائے گا ایک کیڑی دی صلہ رحمی دا ذکر ہوندا رہے گا ایک چھوٹی جی کیڑی صلہ رحمی کر رہی ایڈی کو تے ایتھے ایڈے وڈے سر والا متکبر بنیا پھردا ہے ان دی آکڑا ہی نہیں مک دیا یہ کہیں دا جدو میں پریس دی وردی پاواں گا تے فلانے فلانے بندے کلو میں بدلے لاں گا اے کملیا معاف کری دائی لوکاں نال خیر خائی کری دیئے اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا ذرا غور کر دے جانا اللہ ایک چوتھا مقام اللہ دے قرآن دا اللہ فرمایا والذین یصلون ما امر اللہ به ایوسل فرمایا جڑا بندہ رشتے داریاں جوڑ دائے جنہاں نو رب نے جوڑن دا حکم دے دیتا ہے فرمایا اولائی کا لاہم اکبدار میں رب نے جنت بنا چھڑیے اس بندے لئی جنت دا ٹھکانا بنا دیتا ہے ان حدیث سنیا جے نبی پاک دی میرے اور تساں دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک نے فرمایا من احبا این احدیث سنیا دے من احبا این یبسط لہو فی رزقی و ینسع لہو فی اثری نبی پاک نے فرمایا جڑا بندہ چاند اینا اللہ دی عمر وچ برکت پا دے اللہ دے رزق وچ برکت پا دے آج ہر بندہ کہیں دائے میرا رزق ود جائے ہر بندے دا شوق کہ میرے کول زیادہ رزق آنا چاہی دائے اے دکاندارو تسی کی نجے کر دے رزق کمان دی خاطر پبلک سیٹیاں تسی کر دے ہو ایک دوسرے نو فون کر کے پبلک سیٹی کر دے ہو وڈے وڈے بینر تے فلیکس لگا دے ہو تے جڑے جاہل لوگ نے نا او بابیاں دے پیچھے لگے پھر دے نے کوئی چام چرک دے پڑا تے طویل پیا لکھاندا اے کلو دے خون تے طویل پیا لکھدا اے کوئی جناب کیویں کیویں دے طریقے آزماندا پیا اے اوئے راجہ جنگ دے باسیو بڑا کچھ ازمایا اے اج میرے نبی دی حدیث بھی ازما لو بڑے بڑے
काम किते ने। आज मेरे नबी दी हदीस पल्ले नाल बन के लै जाओ। मेरे नबी ने फरमाया है मन अहब्बा अय्युब सदा लहू फी रिज़की। नबी पाक फरमाते ने जेड़ा बंदा चांदा है ना अल्लाह दे रिज़क विच बरकत पा दे, अल्लाह दी उम्र विच बरकत पा दे। फरमाया उस बंदे नूं चाहिदा सिला रहमी करया करे, अल्लाह रिज़क भी बदा छड़ेगा, अल्लाह उम्र विच भी बरकत पा छड़ेगा। केड़े केड़े खेखण नहीं करदे असीं भी सानू रोटियां कुछ चार लब जान। अज नबी पाक दी हदीस पल्ले नाल बन के लै जाओ और अल्लाह दी कसम सच्ची गल दे। एक गल सुनिया दे, एक मालज ने गल बयान कीती ते मैं तुहानू सुना लगा। उन्हें बयान करदे अल्लाह दी कसम चुकी आख्या, उन्हें आख्या मैनू अल्लाह दी कसम दे किते कोई बंदा झूठ ही ना समझे। उन्हें आख्या मेरे को एक मरीज आया त्याग के रोन लग पिया, उन्हीं अखां चो पानी पिया डुलदिया सूबे निकलते ने। कह लगा जी मैनू ब्लड कैंसर हो गया है। ते हर जनाब डॉक्टर ने जवाब दे दिता है। मैं बड़िया बड़िया जगह ते गया वा ते सारिया वालों जवाब मिले आए। ते मैं तुहाडे कोल आया वा ते मालिश कहन लगा है। मैं उन्हूं पुछिया भी रहना कित्थे आ, उन्हें आख्या जी मैं लाहौर दे रहन वाला वा, नहीं नहीं पिछों कितों दे रहन वाला है। उन्हें आख्या मैं फैसलाबाद दे नाल इक गाँव है उतों दा रहन वाला वा, ते आखे की करना है। उन्हें आख्या जी मेरे कोल बड़ियां दौलतां ने बड़े पैसे वाला वा, अच्छा जिथे रहना है आपके पिछले रिश्तेदारां नूं मिलन वास्ते कदी गया है कि कोई ना। उन्हें अगों की आख्या है, उन्हें आख्या जी सच्ची गल पुछो ते मैं कदी भी नहीं गया, बड़े साल हो गए ने अपने रिश्तेदारां नूं बुलाना छड़ दिता है। ते मैं पुछया क्यों बुलाना छड़िया है, उन्हें आख्या सच्ची गल पुछो ते मैं अमीर बड़ा वा ओ गरीब ने उन्हां कोल मकान चंगे नहीं रहन वास्ते, उन्हां कोल कप चंगे नहीं सानू चाह पिलाण वास्ते, उन्हां कोल खाने चंगे नहीं सानू खिलाण वास्ते। ते मैं अपनी बेसी महसूस करना वा, मैं अपनी संट महसूस करना उन्हां दे विच जान लग्या। ओए कमलिया कां दी बेसीए हदीसियां किताबां विच मैं पढ़िया है। नबी पाक अली इस्लाम दे कोल इक बड़ा लंबा चौड़ा कैदियां दा काफला है। उस काफले दे अंदर एक औरत है जड़ी बार बार कहती है मैं नबी पाक नू मिलना, मेरिया मुलाकात नबी पाक नाल करवा देना। ते सहाबा ने उस औरत नू नबी पाक दे सामने लैके आंदा है ते आके कहती है सोनिया जान है मैनू पहचान है मैनू। ते नबी पाक फरमाते ने बीबी मैं ते नहीं जानदा, महबूब मैं ओ हां जड़ी लोहड़ियां दया कर दी सां, मैं तुहानू खिड़ाया कर दी सां। ते मेरे पैगंबर दियां अखां चों आंसू आ गए, मेरे पैगंबर ने अपनी पाक कमली उतार के बहन दे थले बिछा दिती है। ओए कमलिया मेरा नबी ते रिजाई भैन दे थले चादरां पिया बिछा दई, तू सकी भैन नू गालां कढ के घरों कढ देना है। वीर जी जिन्ना करिया कर, ओ कहन लगा मैं कदी भी पिछे नहीं गया, मैं ते बेसी महसूस करना वा। मेरे सामने ते नौकर प्लेटा रखते ने, आला तो आला कपड़े पान वाला मैं वा। ते मैं कदी भी अपने रिश्तेदारां नूं बुलाया तक नहीं दा। ते मालज कहिंदा है मैं नबी पाक दी हदीस पढ़ी सी। ते मैं उन्हूं आख्या यार गल सुनना, बड़िया बड़िया तबीबा दियां मनिया ई, बड़े बड़े डाक्टरां कोल गया है, अज मेरे नबी दी हदीस हजमा लै, आज अपने रिश्तेदारां नाल सिला रहमी करके आना। कहन लगा चला गया अपने पिंड दे अंदर, 20-25 दिन अपने गांव दे अंदर रहा है। किसे दा पंप लवा दिता है, किसे यतीम दी बच्ची दे सिर ते हाथ रख दिता है, किसे गरीब दी बच्ची नूं पैसे दे के उन्हां दी जनाब डोली उठा दिती है, किसे मस्जिद दियां टूटियां लवाईयां, बड़ियां नेकियां कीतियां ने, ए मिठियां मिठियां नेकियां। ओ राजा
जंग दे बासियो अल्लाह दी कसम है मैं तेना दना मिठियां मिठियां नेकियां रखे आए बंदे दे मन नू जड़ा सकून पहुंचदा है ए मिठियां मिठियां नेकियां करन नाल अल्लाह दी कसम है किसे मिठाई विच इना सकून कोई नहीं दा अल्लाहू अकबर ओथे जाके सिला रहमी कर लग पिया किते मस्जिद दे पंखे लवा दिते ने किते मस्जिद दियां टूटियां लवा दितियां ने किते यतीमां ते उत्ते खर्च कर लिया है ते मालिक कहिंदा है 20-25 दिनां तो बाद ओ बंदा मेरे कोल वापस आया ते मैं आख्या जा रिपोर्टां करवा गया उन्हें रिपोर्टां चुकियां ते चला गया रिपोर्टां चेक करवा के वापस आया है ते मालिक कहिंदा है मैं जदों रिपोर्टां पढ़ियां ने अल्लाह दी कसम है रिपोर्टां विच लिखिया सी इस बंदे दे पूरे जिस्म विच बीमारी है ही कोई नहीं दी ए मेरे नबी दी हदीस दा मौजदा है ए नबी पाक दी हदीस दी बरकत है ओए जेड़ा बीमार है ओए जरा सिला रहमी करके ता वेखो आज मस्जिद रहबानियां चो ए नुस्खा आजमा के ते लेके जाओ आज ही जाके रिश्तेदारियां जोड़न दी सोच ले मेरा रब तेनू शिफावां दे छड़ेगा अल्लाह अकबर अल्लाह तवज्जो करना जरा उम्र विच बरकत पै गई ते रिजक भी वादा है जड़ा बंदा सिला रहमी करदा अल्लाह रोजियां भी देदा किवें अल्लाह अकबर अल्लाह तवज्जो करना जरा हदीस पाक अंदर आंदा है मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शिद जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक फरमांदे ने बनी इसराइल दा एक बंदा गरीब हो गया बड़ा माड़ा हो गया इन्ने को हालात माड़े हो गए उन्हें अपनी जमीन दा कुछ हिस्सा बेच दिता ताकि घर दा निजाम चल जाए अल्लाहु अकबर ते जदों जमीन वेची ना वेचन वाला अपने घर विच वापस आ गया जिन्हें खरीदी सी ओ जनाब टुर गया अल्लाहु अकबर अल्लाह जिन्हें खरीदी सी ना उन्हें अगले दिन उस जमीन दे अंदर हल चलाया ते जदो हल चलाया ते जमीन चो सोने दा मड़का बार निकल आया हल दिना लटके आए ते सोने दा बार मटका निकल आया राजा जांदे बासियो सोने दा मटका उन्हें अपने सिर ते रखिया ते चला गया अपने वीर दे दरवाजे ते उन्हें जाके दरवाजा खड़काया अंदरों बाहर आया दूसरा वीर जिन्हें जमीन वेची सी ना ए फड़ अपना मटका सोने दा मटका उन्हें आख्या मटका कित्थों आया है उन्हें आख्या तू जमीन वेची है मैं हल चलाई ते विचो सोने दा मटका निकले आए उन्हें आख्या गल सुन वीरा गल सुन लै ए सोने दा मटका हुण मैं जमीन वेच दित्ती है हुण जमीन चो जो भी निकले तेरा है मटका भी तेरा है जमीन भी तेरी है उन्हें आख्या ना ना इंज नहीं हो सकता जे तू बच्चियां नू हराम नहीं खिलाना ते मैं भी नहीं हराम खिलाना मैं तेनू पैसे जमीन दे दिते ने सोने दे नहीं दिते अल्लाह अकबर राजा जंग दे बासियो ओ कहिंदा तेरा ए ओ कहिंदा तेरा ए जदों लड़ाई तेरे तेरे दी होवे फिर रहमतां लथ दियां ने जदों लड़ाई तेरे तेरे दी होवे फिर आसमान तो बरकतां लथ दियां ने अजे रौला चलदा पिया ते एक तीसरा भी आ गया एक तीसरा बंदा आया उन्हें आख्या अगर नाराज ना हो तो फैसला मैं कर दिया उन्हें आख्या जी तुसी कर दियो रौला की है उन्हें आख्या सोने दा मड़का इंदी जमीन चो निकलिया उन्हें आख्या इंदी क्यों कहना मैं ते बेच छड़ी है अल्लाह उन्हें आख्या मैं फैसला कर देना वा ते जे किते हुंदा 2021 उन्हें आखना सी तुसी अखां बंद करो है तुहानू लभना ही नहीं भी गया किधर है तुसी अखां ते बंद करो तुहानू पता ही नहीं लगना भी सोने दा मटका है सी कि ओए शुक्र करो भी 2021 नहीं सी भले दौर सा अल्लाह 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 उन्हें आख्या की करिए उन्हें आख्या गल सुन बई
तेरी कोई औलाद है वे। उन्हें आख्या जी मेरे कोल बेटा है, तेरे कोल उन्हें आख्या बेटी है। उन्हें आख्या गल सुनो, इंज करो दोवां दा निकाह कर दियो ते सोने दा मड़का उन्हां नूं दे छड्डो। अल्लाह बाद जगह ते लिखिया है वो बंदा नहीं सी, वह फरिश्ता अल्लाह ने भेजिया इंसानी शक्ल दे अंदर। राजा जानदे भासियो फरिश्ते अज भी आ सकदे ने, पर मन साफ होना चाहीदा है। साडे दिल साफ नहीं रह गए। पहले लोग कारोबार करते सन ते रिश्तेदार बन जाते सन, हुण रिश्तेदार कारोबार करते ने ते कतल करन लग पैंदे ने। खोखले हो गए रिश्ते, खून साडे सफेद हो गए ने। दुआ करो अल्लाह सानू रिश्तेदारियां जोड़न दी तौफीक दे दे। अल्लाहु अकबर। अल्लाह तवज्जो करना दरा मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शिद जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कायनात दे लोगो एक पंजवा कुरान दा मुकाम सुनिया जे, ऐ सुनिया जे रब दा कुरान पिया की कहिंदा है। मैं कोलो नहीं कह रहा, एक कुरान दी आयत नू पल्ले नाल बनना है। फरमाया भाई यक ताऊना मा अमर अल्लाहु बिही अयुसल। फरमाया जिहड़ा बंदा रिश्तेदारियां तोड़दा है, जिहड़ा बंदा रिश्तेदारियां जोड़दा नहीं दा, बल्कि हर बंदे नाल लड़िया फिरदा है। मैं कोलो नहीं कह रहा, ऐ कुरान सुनिया जे, रब दा कुरान है, ऐ रब दे कुरान दा फतवा है। फरमाया उलाई का लाहुम लाना, इस बंदे ते अल्लाह दी लानत है, उस बदबख्त ते अल्लाह दी लानत है जिहड़ा रिश्तेदारियां तोड़दा है, जिहड़ा सके बाप नूं बुलाण वास्ते तैयार नहीं, सके भरा नाल लड़िया फिरदा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह तवज्जो करना। एक और कुरान दा मुकाम सुनिए, हदीस सुनिए नबी पाक दी। फरमाया ला यदखुलुल जन्नत कातिउल। फरमाया जड़ा बंदा रिश्तेदारियां तोड़दा है अल्लाह दी जन्नत विच कदी नहीं जा सकदा, वो बंदा जन्नत विच कदी नहीं जा सकदा। एक नंबर तीन हदीस सुनिए नबी पाक दी। नबी पाक ने फरमाया जुमेरात दी रात नूं, यानी जड़ी पिछली रात गुजर गई है ना, लोकां दे अमाल आसमान वल उठाए जांदे ने, नमाजा पढ़िया ने आसमान वल जा रही ने, तहज्जुदां पढ़िया ने आसमान वल जा रही ने, जनाब रोजे रखे ने आसमान वल जा रहे ने। नबी पाक ने फरमाया जेड़ा बंदा कत्ता रहमी कर दे, तालुकात तोड़दा है, अल्लाह कोंदी नेकी कबूल ही नहीं करदा, नमाजा पढ़ना है ते सक्का भरा नरा देते, नमाजा कोई नहीं तेरिया कबूल है। वीर जी तहज्जुदां पढ़ना है, जे बाप तेरा नाराज है ते तहज्जुदां कोई नहीं तेरिया कबूल है। अल्लाहु अकबर। वीर जी कोई गल नहीं, लड़ाइयां हो जांदियां ने, जाके सुलह कर ले, जाके सिला रहमी दा पैगाम दे दे। अल्लाहु अकबर। अल्लाह नहीं समझ आई ते अगे गौर करना दरा, आओ तानू नबी पाक दे शहर मदीने दी गल सुनावा। नबी पाक दा शहर मदीना, अल्लाह मैनू भी वखा दे, अल्लाह तुहानू भी वखा दे। उची आखो अल्लाह सानू सारिया नू मदीना वखा दे। अल्लाह अल्लाह मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका करोजा मदीने में है, मैं मदीने की जानी बना कैसे बढ़ूं, मेरा दीन और ईमान मदीने में है। बड़ा प्यारा जुमला, के फूल खिलते हैं पढ़ पढ़ के सल्ले अला, फूल खिलते हैं पढ़ पढ़ के सल्ले अला, झूम कर कह रही है ये बादे सबा, ऐसी खुशबू चमल के गुलों में कहा, ऐसी खुशबू चमल के गुलों में कहा, जैसी
सी खुशबू नबी के पसीने में है। दुआ करो अल्लाह सानू मदीना विखाए। अल्लाह अल्लाह नबी पाक दा शहर मदीना, ते मदीने दे विच मस्जिद नबी, नबी पाक दी ते मस्जिद नबी तो थोड़ा जिहा दूर जिहड़े साथी कह रहे उन्हां नूं पता है एक मस्जिद है जिस मस्जिद दा नाम मस्जिद कुबा है। मेरे नबी ने फरमाया जिहड़ा मस्जिद नबी दे विचों निकल के जांदा है मस्जिद कुबा दे अंदर दो रकत नमाज पढ़दा है अल्लाह उन्हूं एक उमरे दा सवाब दे छड़दा है। ते मस्जिद कुबा दे खतीब एक किताब दे विच लिखदे ने की बयान करदे ने फरमांदे ने मैं जुमा पढ़ा रहा मस्जिद कुबा दे अंदर ते खतीब दी नज़र हुंदी है ऐ जिवें तुसी मेरे सामने बैठे होना ते खतीब बयान करदा है मस्जिद कुबा दा आंदा मैं मौजू बयान कर रहा वां सिला रहमी दा ते दो बंदे मेरे मजबे दे अंदर बह के रोई जा रहे ने इन्ना रोए ने मैं हैरान हो गया। इतफाक ने जिदा होया है मामला जदों जुमा मुकम्मल होया है ना ते मस्जिद दे दरवाजे ते मैं पहुंचिया वां जेड़े अंदर रो रहे सन बार जफियां पा के रोंदे पैने अखां चो आंसू पै निकलदे ने ते मैं पुछया यार की मसला है तुहाडा उन्हें आख्या जी असी सके वीरां साल हो गए दसां वीहां सालां तो ना इन्हें कदी मैनू बुलाया ते ना मैं इन्हू बुलाया कोलो लंघ जाने सलाम नहीं लैंदे कोलो लंघ जाने एक मां दे बदन चो पैदा होए आ पर एक दूसरे नू बुलान ते राजी नहीं दे। अज तुसी जुमा पढ़ाया ना ते मौजू सिला रहमी दा बयान कीता जदो बार आए ना इंदे कोलो रिया गया है ना मेरे कोलो रिया गया है असी जफियां पा के सुला कर लईए वीरो मैं कहना बयान करन दा मजा ते तां है ना ऐ सुभान अल्लाह पढ़न दा मजा ते तां है ना जिन्ने लड़े हो अज सुला कर लो अज सिला रहमी दा पैगाम दे दियो असी सुन जाने पर अमल नहीं कर दे। अल्लाहु अकबर। एक आखरी गल सुनना हदीस नबी पाक दी मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शिद जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पैगंबर दे दो सहाबी आपस अंदर लड़ पए झगड़ा हो गया तू टकरा हो गया थोड़ा जा ते नाम की है एक दा नाम है हजरत अबू बकर सिद्दीक एक दा नाम है हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हुमा दोवां दी लड़ाई हो गई थोड़ा झगड़ा हो गया ते सैयदना अबू बकर सिद्दीक दिल विच ख्याल आया यार अबू बकर तू चंगा नहीं कीता तू गल्लां भी बहुतियां कीतियां ने ते लड़ के आ गए उमर नाल दिल विच ख्याल आया क्यों ना होवे जावां ते जाके उमर नाल सुलह कर लवां लोगो मैं अपने कोलों गल बयान नहीं करदा सहीह बुखारी विच लिखिया है पढ़ लिया जे हजरत अबू बकर सिद्दीक ने ते जाके उमर दा दरवाजा खड़काया उमर बाहर आए ने हदीस पाक विच लिखिया है अबू बकर सिद्दीक उमर दे सामने हाथ जोड़ के खड़े हो गए ने उमर जी मैनु अल्लाह वास्ते माफ कर दे मेरे को गलती हो गई मैं गल्लां बहुतियां कर लिया मैनु माफ कर दियो किड्डी शान वाला किड्डे मुकाम वाला नबी पाक ने फरमाया अफजलुल बशरी बादल अंबिया अगर अल्लाह दी जमीन ते सारी कायनात तो वध के अंबिया तो बाद अगर कोई अफजल बंदा है ते उंदा नाम अबू बकर है और इमाम अहमद बिन हंबल फरमांदे ने कायनात दे लोगो हजरत अबू बकर सिद्दीक दी इन्नी शान है रजी अल्लाह तआला अनहु के पूरी नबी पाक दी उम्मत दा ईमान एक पलड़े विच रख दिता जाए एक पलड़े दे अंदर हजरत अबू बकर दा ईमान रख दिता जाए सारी नबी पाक दी उम्मत दा ईमान मिल करके कले अबू बकर दे ईमान दा मुकाबला नहीं कर सकता एडी शान वाला है ते चल के उमर दे दरवाजे ते गए भाई कुछ भी नहीं होया ना कुछ है नालो इत कहना मेरा नक ही नहीं रहिंदा नक च है तो भाई गांधी है ना तेरे होर की है। अल्लाह अकबर अल्लाह तवज्जो करना जरा हजरत अबू बकर गए
उमर जी मैनू माफ कर दियो। उमर फरमांदे ने नहीं नहीं मैं माफ नहीं करना। जलाली तबीयत सन फरमाया नहीं मैं माफ नहीं करना, नहीं उमर जी मैनू माफ कर दियो मैं तो गलती हो गई है। फरमाया नहीं नहीं मैं माफ नहीं करना। ऐ सुनिया जे दरवाजा बंद कर लिया उमरे फारूक ने ते सैयदे अबू बकर दियां खांचुआं सुआ गए। चल दे चल दिया गए मस्जिद नबी दे अंदर नबी पाक बैठे ने अल्लाह अकबर। ते हजरत अबू बकर सिद्दीक ने अपना जो कपड़ा अपने हाथ के अंदर पकड़े आए ते नबी पाक ने वेख्या ते नबी पाक फरमाते ने इंज लगदा है मेरे यार दा दिल दुख गया है। हजरत नबी पाक वेख लिया करते सन जो अबू बकर परेशान होंदे ना ते इंज टुरिया करते सन। नबी पाक नू ते अदामां भी याद ने अबू बकर दियां। अल्लाह अकबर अल्लाह। थोड़ा जिहा वक्त गुजरिया है ना ते सैयदना उमर बैठे ने अपने घर दे अंदर ते बैठियां बैठियां ख्याल आया उमर जी तुसी चंगा नहीं कीता। अबू बकर आया सुलह दा पैगाम लैके रद्द कर दिता जे ए तुसी चंगा काम नहीं कीता। दिल विच रहम आ गया क्यों ना दा रूहमा उबैना हुम। अल्लाह ने दिल नरम बना दिते सहाबा दे। वीरो इते साडे दिल सख्त हो गए ने असी डेड बाडियां वेख के माफ नहीं करदे। असी लोकां दियां परेशानियां वेख के भी माफ नहीं करदे। अल्लाह अकबर। सैयदना उमर चल पै ने आ गए मस्जिद नबी दे अंदर नबी पाक तशरीफ फरमा ने। हजरत नबी पाक ने अबू बकर को पुछया अबू बकर जी की बनया है। फरमाया नबी पाक जी मैं गया वा उमर दे कोल सुलह दा पैगाम लैके ते उमर ने रद्द कर दिता है। मेरे नबी दे चेहरे दा रंग बदल गया। थोड़ी देर तो बाद उमरे फारूक आ गए ते उमरे फारूक आए ने ते नबी पाक गुस्से दे आलम दे अंदर मिंबर दी जानब टुर पए ने। फरमाया मिंबर लगाउणा अज मैं सहाबा नाल कुछ गल्लां करना चाहना वा। ते नबी पाक लिखिया सही बुखारी दे अंदर राजा जंग दे बासियो मैं जदों पढ़िया ए मैं हैरान हो गया। ऐडी शान वाला अबू बकर है। अबू बकर ने वेखिया है ना नबी पाक दे चेहरे दा रंग बदल गया है। अज मिंबर ते खलो के नबी पाक जुमला कहन गया अबू बकर दे बारे उमर दे बारे ते लिखिया किताब अंदर हजरत अबू बकर सिद्दीक पैरां ते नहीं अपने गुठलियां दे बल खलो गए। अपने गोडियां ते खलो के हाथ बन के कहिंदे ने महबूब उमर नू माफ कर दियो। महबूब जी उमर नू कुछ ना आखिया जे गलती मेरी है मैं ही कीता जो भी कीता है। नबी पाक जी अज इंज लगदा है तुसी गुस्से दे अंदर उमर नू कुछ कह दोगे ना उमर दे बारे कुछ सख्त जुमला बोल दोगे ना। नबी पाक फरमाते ने अबू बकर आज मैं मिंबर ते जरूर जावांगा। नबी पाक मिंबर ते आ गए ते नबी पाक ने सहाबा नु जमा फरमाया। फरमाया सहाबियो ओ वक्त याद करो जदों मैं दीन सुनाना सा ते तुसी पत्थर मार दे सो। जदों मैं कहना सा अल्लाह दी तौहीद दा ऐलान करना सा तुसी मेरी गल नहीं सो मन दे। जान दियो पहला बंदा कौन सी जिन्हें मेरिया तस्दीकां कीतियां। उनका नाम अबू बकर सिद्दीक है जिहड़ा मेरे नाल खैर खाई करदा रहा। उनका नाम अबू बकर सिद्दीक है। अज अबू बकर दा दिल दुखान तो तुसी बाज नहीं जे आंदे। सहाबा भी रोन लग पए नबी पाक दियां अखां चों आंसू आ गए। राजा जंग दे बासियो गल नूं जरा पल्ले नाल बन लिया जे हुण वेखणा उमरे फारूक सुलह दा पैगाम लैके गए ने सिला रहमी दा पैगाम लैके गए ने। उमर ने माफ कर दिता है अबू बकर पैगाम लेके गए। उमर ने जनाब रद्द कर दिता है हजरत अबू बकर सिद्दीक दा पैगाम। ते नबी पाक नु पता चले आए अल्लाह दे महबूब पैगंबर दे चेहरे दा रंग ही बदल गया क्योंकि ने सुलह दा पैगाम रद्द कर दिता है। वीर जी अज तेरे दरवाजे ते कोई आ जाए ना ए ना आखिया कर ए ते डर दा मारा मेरे कोल आ गया है। मेरी दौलत दा लालच लैके मेरे कोल आ गया है। ये मेरा वीर है पर इस गलों मेरे करीब है क्योंकि मेरे कोल दौलतां बड़ियां ने। वीर जी इंज
ना सोचिया कर, रिश्तेदारियां जोड़िया कर, तल्लकात जोड़न वाला बन जाओ। अल्लाह दा कुरान बयान कर दे, फरमाया वत्ता कुल्लाह लजी तसालून बिही वल अरहाम इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा। दुआ करो अल्लाह सानू तल्लुकात जोड़न दी तौफीक दे, अल्लाह सिला रहमी करन दी तौफीक दे, अल्लाह सानू आपस अंदर वीर वीर बन के रहन दी तौफीक अता फरमाए। मेरे मोहतरम भाइयो, अल्लाह अगे दुआ है, मैं जो कुछ बयान कीता है अल्लाह अमल करन दी तौफीक अता फरमाए।